अब आपको साउंड इफेक्ट्स ढूंढने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अब आप अपनी जरूरत के हिसाब से खुद साउंड इफेक्ट्स बना सकते हैं। सबसे पहले क्रोम ब्राउजर ओपन करें, सर्च बार में 11 लैब्स टाइप करें और पहले लिंक को खोलें। अब इस वेबसाइट पर लॉग इन करें और गेट स्टार्टेड पर क्लिक करें। इसके बाद साउंड इफेक्ट्स पर क्लिक करें। अब अपनी जरूरत के हिसाब से साउंड इफेक्ट्स को सिलेक्ट करें और फिर जनरेट पर क्लिक करें। कुछ ही सेकंड्स में आपका साउंड इफेक्ट तैयार हो जाएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।